अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी कुदरती चीज़ की बात करूंगा जो कि वैक्सीनेशन के तौर पर मैं इस्तेमाल करता आ रहा हूं। अपने बर्ड्स के लिए महीने में 2 बार यूज़ करवाता हूं, जिससे बर्ड्स बहुत ही हेल्दी रहते हैं और उन पर किसी किस्म की बीमारी नहीं आती। जानने के लिए वीडियो के आखिर तक देखें। आपने अक्सर दोस्तों को सुना होगा जो कि अपने बर्ड्स को मुख्तलिफ किस्म की मेडिसिन देते हैं ताकि उन्हें किसी किस्म की बीमारी ना लगे। बाज़ दोस्तों ऐसे हैं कि जो अपने बर्ड्स को एंटीबायोटिक यूज़ करवाते हैं, बाज़ बुखार की दवाई यूज़ करवाते हैं और बाज़ ऐसे होते हैं जो कि फ्लैजेल वगैरह यानी कि पेट की बीमारियों के लिए मेडिसिन यूज़ करवाते हैं। अगर चाहे कि उनके बर्ड्स को उनको कोई बीमारी ना हो, उनका मेन मकसद ये होता है कि वो अपने बर्ड्स को मुख्तलिफ मेडिसिन से बीमारी लगने से पहले ही इस्तेमाल करवा दें ताकि कोई भी अगर बीमारी आती है तो उससे उसका बचाव हो सके। मगर मेरे ख्याल में ये मुकम्मल तौर पर गलत है, क्योंकि अगरचे एक इंसान भी एंटीबायोटिक इस्तेमाल करता है या कोई केमिकल इस्तेमाल करता है तो उस इंसान को केमिकल के मुख्तलिफ किस्म के साइड इफेक्ट मिलते हैं। इस तरीके से बर्ड जो कि बहुत ही छोटी सी जान है, उस पर भी अगर हम ऐसे तजर्बे करेंगे तो हमारे बर्ड्स की जान बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाएगी। इसलिए आज मैं आपको एक ऐसे नुस्खे के बारे में शेयर कर रहा हूँ जो बहुत ही अच्छी है और बेहतरीन है और मैंने अपने उस्तादों से सीखी है और मैं चाहता हूँ कि मैं भी आपके साथ शेयर करूँ, पिछले कई सालों से इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ लहसन की, जिससे अंग्रेजी में गार्लिक कहते हैं। ये कुदरती चीज़ है और हर घर में इस्तेमाल होती है। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ ऐसे 10 फ़ायदे जिसकी वजह से हम अपने बर्ड्स को देते हैं तो हमारे बर्ड्स बहुत ही फ़ायदा होगा और हमारे बर्ड्स मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों से बचे रहेंगे। ये एक ऐसा कुदरती एंटीबायोटिक है जो हम अपने बर्ड्स के लिए इस्तेमाल करें तो हमारे बर्ड्स को मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां नहीं आ सकती। इससे बर्ड्स की फर्टिलिटी ज़्यादा होती है, यानी कि अगर आपके बर्ड्स अंडे देते हैं और उनमें से बच्चे नहीं निकलते तो इसे इस्तेमाल करने के बाद आपके बर्ड्स के बच्चे निकलने के चांसेस और भी ज़्यादा हो जाते हैं। दूसरे नंबर पर जब कभी ये भी आपके अपने बर्ड्स को एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं तो आप इसे इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके बर्ड्स के लिए प्रोबायोटिक का काम करती है। प्रोबायोटिक क्या होता है, इस पर भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ। तीसरे नंबर पर ये कि आप अपने बर्ड्स के लिए इस्तेमाल करते हैं तो आपके बर्ड्स के अंदर बच्चे पैदा करने की ख्वाहिश ज़्यादा हो जाती है और वो ब्रीड के लिए बहुत जल्द रेडी हो जाते हैं। चौथे नंबर ये कि आपने देखा होगा इंसान की चर्बी को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसी तरीके से आप इस्तेमाल करते हैं अपने बर्ड्स के लिए तो आपके बर्ड्स के अंदर भी कभी चर्बी नहीं आएगी और आपके बर्ड्स हेल्दी और एक्टिव रहेंगे। पाँचवें नंबर ये कि ये बीपी को कंट्रोल करता है और उनका बीपी किसी भी वजह से बढ़ने नहीं देता। छठे नंबर पर ये कि जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ ये बर्ड्स को चर्बी को ख़त्म करता है, इसीलिए बर्ड के अंदर कभी भी हार्ट अटैक आने का खतरा नहीं होता। अगर आप अपने बर्ड को इस्तेमाल करवाते हैं तो आपके बर्ड को हार्ट अटैक आने का खतरा नहीं होगा। बर्ड के अचानक मरने की वजह हार्ट अटैक की होती है। अगर आपके बर्ड को नज़ला या जुकाम ही है तो तब भी आप उस कंडीशन में इस्तेमाल करवा सकते हैं। अगर आपके बर्ड को नज़ला जुकाम नहीं है तो तब भी नज़ला जुकाम होने का भी खतरा नहीं होगा। आठवें नंबर पर यह कि कुदरत मुदाफ़ियत बहुत ज़्यादा कर देता है, यानी कि आपके बर्ड्स को सर्दी या गर्मी में कोई इफेक्ट नहीं होगा। अगर सर्दी बहुत ज़्यादा होगी तब भी आपके बर्ड्स को महफूज रखेगा और अगर गर्मी बहुत ज़्यादा होगी तब भी आपके बर्ड्स को गर्मी लगने से महफूज रखेगा। 9वें नंबर पर यह कि आप अपने बर्ड्स को इस्तेमाल करवाते हैं तो आपके बर्ड्स के अंदर मुख्तलिफ किस्म की इन्फेक्शन, जिसके अंदर इंटरनल इन्फेक्शन या एक्सटर्नल इन्फेक्शन या उसके जिन पर किसी भी किस्म का इन्फेक्शन हो तो उसको ख़त्म करेगा। मिसाल के तौर पे अगर आपके बर्ड्स को स्किन का इन्फेक्शन हो या पॉक्स वगैरह हो तो उसमें भी मददगार साबित हो सकता है। और 10वें नंबर ये कि इसके अंदर ऐसे मवाद पाए जाते हैं अगर आप इसे अपने बर्ड्स के लिए यूज़ करें तो आपके बर्ड्स के अंदर कभी भी कैंसर नहीं आएगी। बर्ड्स के अंदर कैंसर के अंदर क्या चीज़ है, जैसे कि आपको मालूम है मुख्तलिफ बर्ड्स को रसूली हो जाती है, ये भी कैंसर की एक किस्म है। रसूली को किस तरीके से ख़त्म किया जाता है इसके बारे में भी वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है, आप मेरे चैनल विजिट करके उसे देख सकते हैं। अब याद ये पैदा होती है कि आप इस्तेमाल कैसे कराएंगे इसको। आप सारे में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो पॉल विल्सन को जानते होंगे, जो कि एग्जीबिशन बच्ची का बहुत ही बड़ा ब्रीडर माना जाता है। भी इस बार मूल्य को अपने बर्ड्स के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो कि उन्होंने अपनी वेबसाइट पर भी दिया हुआ है। इसको इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि आप रात को एक पल्ली लहसन की लेकर उसे पीस लें या फिर उसे छोटे छोटे काट के पानी में डाल लें और उसे सारी रात डाली रखें। सुबह पानी को छान कर अपने बर्ड्स को दे देना है। इसी तरीके को आपने महीने में 2 बार दोहराना है, यानी कि हर 15 दिन बाद आप अपने बर्ड्स को पानी दे सकते हैं। अगर आप अपने बर्ड्स के लिए इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो आपके बर्ड्स उम्मीद है कि कभी बीमार नहीं होंगे और वो हेल्दी रहेंगे। बीमारी की शरह आपके बर्ड्स में बहुत कम हो जाएगी। आप इसे तमाम बर्ड्स के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ख्वाह वो उसके साथ अंडे हों या बच्चे हों, और आप इसे किसी भी मौसम में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, उन्हें भी इसका फ़ायदा हो। नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबाएं ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अपना और अपने बर्ड्स का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।